अस्सलामुअलैकुम। होंडा सिटी है, इसमें चेक इंजन लाइट ऑन है और इसमें नॉकिंग का साउंड भी आ रहा है और ये गाड़ी मिसिंग भी कर रही है। लाइट आ रही है चेक इंजन की, तो इसमें हम सबसे पहले लगाएंगे स्कैनर, देखेंगे क्या कोड आ रहा है और उसके बाद इसके जो प्रोसेस है वो भी करेंगे। वीडियो को आप आखिर तक देखिएगा। इसमें स्कैनर लगाया है, इसमें स्कैनर में जो हमें कोड आ रहा है P2649 रोकर आर्म ऑयल कंट्रोल सोलोनाइड टू ए सर्किट हाई वोल्टेज। तो हम सबसे पहले इसमें क्लियर करेंगे कोड को। कोड क्लियर करने के बाद हम दोबारा चेक करेंगे कि इसमें लाइट आती है नहीं आ रही। तो अब इग्निशन स्विच ऑन पे हम इसको क्लियर करेंगे। सारे कोड क्लियर हो गए हैं, हम इसको दोबारा अब स्टार्ट करेंगे गाड़ी। तो देखें चेक इंजन लाइट अभी भी कंटिन्यूसली ऑन है, इसका मतलब कि कोड अभी भी गाड़ी के अंदर है। तो जब हमने इसमें ट्रबल कोड चेक किया तो उसमें ट्रबल कोड हमारे पास वही P2649 आ रहा था। ये देखें P2649 रोकर आर्म ऑयल कंट्रोल से। इसमें आपको पता है कि 1.5 सीसी इसमें इंजन लगा हुआ है होंडा आईवीटेक का। तो इसमें जो इसका सोलोनाइड है, इसकी लोकेशन आपको यहाँ मिलेगी इस जगह पे। ये इसका रोकर आर्म ऑयल कंट्रोल सोलोनाइड लगा हुआ है। इसका आपने ग्रिप चेक करना है। हमें देखें इसका ग्रिप हिलाने से ही पता लगा कि ये सोलोनाइड डैमेज है। इसको मैनुअली चेक करते हैं पॉजिटिव नेगेटिव दे के। तो इसमें से कोई क्लिकिंग साउंड नहीं आ रहा था, ये डैमेज था। ने दूसरा इसका काबली जो रोकर आर्म ऑयल कंट्रोल सोलोनाइड है वो मंगवाया। ये आप देखें, ये इसका जो सर्किट है ये डैमेज हो चुका है, कोई ऐसी चीज़ लगी है जिसकी वजह से ये ख़राब हो गया है। और ये हमारा जो दूसरा काबली पार्ट लगा हुआ है ये वो पार्ट है, देखें बिल्कुल सही है और इसको हमने चेक कर लिया है, ये ओके काम कर रहा है। इसको लगाएंगे गाड़ी में और सारी फिटिंग हो चुकी है, अभी गाड़ी में लगा दी है। या देखें ऊपर हमने इसमें निशानदेही लगा दी है कि हमने ये पार्ट चेंज किया है। और हम इसको चेक करते हैं दोबारा अभी गाड़ी में। ये हम गाड़ी स्टार्ट करते हैं तो ये आप देख सकते हैं चेक इंजन लाइट भी नहीं आ रही और गाड़ी नॉकिंग भी नहीं कर रही है। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें। थैंक यू।